लोग नाम पे जाते हैं, लोग कहते हैं बियर मत पियो खराब होती है। बियर में 6%, खांसी की दवाई में 40% अल्कोहल होता है। समझदार लोग बियर नहीं पीते, खांसी की दवाई लाते हैं, फेंसिडिल, नीट फेंसिडिल पी लेते हैं और फिर ऐसे ऐसे झूमते हुए चलते हैं, कोरेक्स पी के। आयोडेक्स खा लेते हैं कई लोग तो, पता है आपको, मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच में। आयोडेक्स को ब्रेड पे लगा के खा, अरे सच कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ट्राई करके देखें, लेकिन कई लोग ऐसा करते हैं, उनको उसमें हाँ वाइटनर है उसको यूज करते हैं। अल्कोहल चाहिए किसी ना किसी रूप में मिल जाता है। लेकिन किसी गर्म प्रदेश में, जैसे भारत की जलवायु में, शराब पीना बेसिकली एक मूर्खता है, क्योंकि भारत की जलवायु हमें मजबूर नहीं करती कि हम उस चीज का सेवन करें। किसी को शौक है झूमने का, अलग बात है, भांग पी ली, ताड़ी पी ली, थोड़ा झूम लिया, ठीक है, लेकिन भारत की जलवायु बहुत प्रमोट नहीं करती इस चीज को।